कटिंग करनी है आमलेट टाइप का। इसी तरह ये जी शिमला मिर्च डाली है, ये मैंने डाल दिया है गाजर कटी हुई। ये जी 1/2 टीस्पून आपने नमक की डाली, नमक हस्बैंड। ये जी थोड़ा सा ऑयल अंदर सारे सेट करना आपने, ब्रश की मदद से सारा आपने लगा लें अच्छी तरह। हाथ से भी लगा सकते हैं ब्रश, इसके साथ ब्रश है वो ब्रश से लगा लें, वरना हाथ से सेट कर लें ऑयल। मैंने इस तरह अपने पेड़े बना कर इसमें रखने हैं, बेक करेंगे हम, इसलिए मैं ये कर रही हूँ। ये 10 मिनट के लिए रेस्ट देनी है इसको। देसी घी लगा लें, ये मेरे ब्रश के साथ ना ये लगा ओवन से निकाल दिए है, बहुत अच्छे बेक हो गए। इसकी कैसी सेटिंग करनी है फिलिंग करते हैं तो फिर मैं आपको दिखाती हूँ। मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो आपने चैनल को लाइक करना है, शेयर करना है, सब्सक्राइब करना है और अपनी दुआ में ज़रूर याद रखना है। ये माशाल्लाह से बहुत अच्छे बने हैं, आप भी ज़रूर ट्राई करिएगा इंशाल्लाह ताला। अगर ये रेसिपी में फिर हाज़िर होते हैं। ये देखिए जी, इसकी डो बहुत अच्छी तैयार हुई है, बहुत टेस्टी बना है। अगर मेरी रेसिपी पसंद आए तो आप चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और अपनी दुआ में ज़रूर याद रखिएगा। बेल आइकन को क्लिक करें ताकि आने वाली वीडियो आप देख पाएँ। चले जी, ओके, अल्लाह हाफिज़।